सो है गाइज, वेलकम बैक टू ST बजाज। एंड गाइज आज हम लोग इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरह से आप जो है न्यू गाड़ी को डिलीवर करोगे। ठीक है ना। न्यू गाड़ी को डिलीवर करते समय आपको क्या क्या चीज़ किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो सबसे पहले हमारे मैकेनिकल में बताएंगे। तो सबसे पहले जो है आपको जो है गाड़ी इस तरह से ले आना है। एंड इसमें भी जो है मोबिल ऑलरेडी पहले से ही रहता है, लेकिन इसमें जो फ्यूल नहीं रहता है। तो फ्यूल फिलहाल लेने के लिए गया है और फ्यूल यहाँ पे जो है यहाँ पे हम लोग सबसे पहले फ्यूल डालेंगे। उसके बाद जो है गाड़ी का जो प्रोसेस होता है स्टार्ट का वो हम लोग बताएंगे, क्योंकि बहुत सारा BS6 में जो प्रॉब्लम आ रहा है स्टार्टिंग करने में। क्योंकि अगर नया गाड़ी कोई खरीदता है तो उनको ये देखने को मिलता है प्रॉब्लम कि वो गाड़ी स्टार्ट नहीं कर पाते और वहीं से उनका प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो है फ्यूल भर लेते हैं। तो यहाँ पे जो टंकी खुल चुका है और यहाँ पे हम लोग फ्यूल डालने वाले हैं। तो सबसे पहले जो है आपको याद रखना है कि सेल्फ स्टार्ट नहीं करना है अगर आपका गाड़ी में अगर फ्यूल नहीं रहता है तो। ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग फ्यूल डालेंगे, उसके बाद जो इसको स्टार्टिंग करेंगे। तो यहाँ पे हाफ लीटर का फ्यूल डाला जाता है। तो यहाँ पे हाफ लीटर इस पर फ्यूल डाल गया है और यहाँ पे जो है चाबी ऑन की है। चाबी ऑन करते समय आपको यहाँ पे ध्यान रखना है इन चीज़ों का जो आप गाड़ी लेते समय मिस्टेक करते हो, कि आपका जो यहाँ पे लाइट बताता है या नहीं। ABS आप चेक कर लेना कि सही से काम कर रहा है कि वर्क कर रहे हैं। उसके बाद जो है आप इसको सेल्फ ले सकते हो। तो सबसे पहले आपको जो है 2-3 बार इस तरह से स्टार्ट कर लेना है ऑन ऑफ। उसके बाद जो है इसको स्टार्टिंग करना है, सेल्फ लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जैसे कि मैकेनिकल आप स्टार्ट कर दिया सेल्फ लेकर, अब देखते हैं इसमें कुछ प्रॉब्लम आता है या स्टार्ट होता है सीधे। तो गाड़ी जो है हमारा फाइनल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो ईजिली इस तरह से गाइस स्टार्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम फेस देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग जो है चाहते हो तो इससे भी बंद कर सकते हो आप, या आप चाहे यहाँ पे चाबी को भी ऑफ कर सके, इसको बंद कर देना है इसको। सो आई होप ये समझ में आ गया कि किस तरह आपको स्टार्टिंग करना है एंड किस तरह से आप इसको जो है डिलीवर करना है कस्टमर के साथ।